माकोटा दूसरे शहर के बॉर्डर्स तक पहुंच जाता है, लेकिन उसके वहां पहुंचते ही बॉर्डर्स पर काफी बड़ी हलचल मच जाती है, क्योंकि इसके साथ जो फेमिलियर है वो कोई आम फेमिलियर नहीं है, बल्कि एक फेंडीर है, जो कि एक डबल एस रैंक मॉन्स्टर है, जो कि सिर्फ एक झटके में पूरे शहर को खत्म कर सकता है। बॉर्डर्स के गार्ड्स माकोटा को वहीं रोक लेते हैं, लेकिन उसके साथ मौजूद एडवेंचर्स माकोटा की सफाई देने लगते हैं कि माकोटा का ये एक फेमिलियर है और ये आपको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। गार्ड्स पहले तो माकोटा और इन एडवेंचर्स की बातों पर यकीन नहीं करते, जिस पर फेल खुद बोल पड़ता है कि हाँ, मैं इसका फेमिलियर हूँ और मैं तुम में से किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, तब तक नहीं जब तक तुम मुझे नुकसान नहीं पहुंचाते। ये सुनने के बाद गार्ड्स माकोटा को अंदर जाने की इजाजत दे देते हैं, जहां इस एडवेंचर पार्टी का लीडर माकोटा को एक सलाह देता है कि उसे या तो एडवेंचर गिल्ड या फिर मर्चेंट गिल्ड ज्वाइन कर लेनी चाहिए, ताकि आगे चलकर उसे ऐसी परेशानी दोबारा ना झेलनी पड़े। और अब क्योंकि तुम्हारे पास एक इतना लाजवाब फेमिलियर है, तो नोबल्स तुम्हारे पीछे हाथ धोकर पड़ जाएंगे, इसलिए तुम्हें इस शहर में ज्यादा देर तक नहीं रुकना चाहिए। ये सुन माकोटा एग्री करता है और फटाफट से एडवेंचर और मर्चेंट दोनों गिल्ड को ज्वाइन कर लेता है और उनका मेंबर बन जाता है। अभी इस एनीमे में आगे क्या होगा जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।